अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नोमैडिक बलोच। पिछले वीडियो में आपने देखा मैं यहाँ तक कैसे पहुँचा। मैं ताइफ से बस लेके आया यहाँ तक जो है ना, फिर आगे जो है ना मैं स्कूटर पे आया, स्कूटर रास्ते में खड़ी की और यहाँ इस पहाड़ के ऊपर मैं पहुँच चुका हूँ। अब यहाँ से मैं नाश्ता करके फिर आगे निकलता हूँ। हाँ तो भाई साहब, मैंने नाश्ता कर लिया। मैं ये जगह आपको दिखाना चाह रहा हूँ कि रास्ता कैसे है। वो वाले सफ़ेद बिल्डिंग देख रहे हैं ना, तो ये कहाँ पे है, ये सामने। तो ये इसके साथ आ रहा है रोड। इस साइड पे एक मदरसा है, मदरसे के साथ आपने यूँ आना है। तो ये जो पहाड़ी देख रहे हैं, ये वाला पत्थर वाला, ये वाला, ठीक है, ये वाला, ये जो है ना, ये जो बरसाती नाला है इसके दूसरे साइड पे है। इससे पहले आपने वहाँ से आके सीधा खाले में उतरना है। तो फिर खाले के साथ साथ ये जो पहाड़ी है इसके बैक साइड से होते हुए यहाँ तक पहुँचना है। काफ़ी मंजिल है, पैदल चलना है। दूसरी बात यह है कि पहाड़ी रास्ता है, रास्ता कोई है नहीं। अगर आप आना चाहें तो आपकी मर्ज़ी है। वैसे काफ़ी मुश्किल है रास्ता, वापसी पे काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा। तो कम से कम भी 2 घंटे लगेंगे, आपके लग सकते हैं 2 घंटे। सिर्फ इस पैच की बात कर रहा हूँ, पैदल चलने की। ये नज़दीक। हाँ तो भाई साहब, मैंने इस जगह पे ऊपर बैठ के नाश्ता किया। अभी यहाँ से नीचे उतरा हूँ। बिल्कुल उतराई ख़तरनाक है, बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है। बाकी देख रहे हैं ये कुछ ऐसा हो गया मेरे साथ शॉर्टकट लगाने से। तो हाय रास्ते के का पता हो फिर तो ठीक है। तो आता है जैसे मैं आया हूँ, लेकिन जलील होता है। ये देख रहे हैं एक। हाँ तो भाई साहब, ये है वो जगह, देख रहे हैं, ये वो और ये वो वाटरफॉल है जिसके लिए मेरे जैसे पागल जो है ना इतनी मेहनत करते हैं। हाय हाँ तो ये देख रहे हैं, ये है वो जगह। गिर गया मैं, देख रहे हैं, जूतियाँ स्लिप कर दिया। थोड़ी देर पहले मैं बोल रहा था, स्लिप हो भी गया हूँ। चलो खैर। हाँ तो ये है वो जगह। जगह माशाल्लाह खूबसूरत है, और बात नहीं है। ओए असल में ये वाली जगह है, देख रहे हैं। ये भी हो सकता है वो आगे वाला भी हो। ये तो काफ़ी गहरा है इस जगह पे। मछलियाँ भी हैं। इधर से भी उतरने का रास्ता नहीं है, मे भी उधर से हो सकता है, लेकिन मैं यहीं से वापस जा रहा हूँ। तो अब पता नहीं रास्ता इधर से है या यूँ है, ये मुझे कंफर्म पता नहीं, क्योंकि मैं तो भाई साहब इस पहाड़ से नीचे उतरा हूँ। तो ये जो पत्थर है ना, ये वाले, ये वाला, इसी के ऊपर से मैं जो है ना, ये वाला जो पत्थर नज़र आ रहा है ना, मैं इसी के ऊपर से नीचे उतरा हूँ।
तो खैर उम्मीद है ये वाला वीडियो मेरी मेहनत आपको पसंद आई होगी। नहाना तो है नहीं, मैंने बस देखने के लिए आया था। पिकनिक पॉइंट नहीं कह सकता मैं इसको, ये जो है ना सिर्फ ट्रैक का, जो बंदे हाइकिंग और ट्रैकिंग के शौकीन है ना, जो खामखा खुद को जलील करना चाहते हैं तो वो आ सकते हैं। बाकी जो है ना इस जगह में कोई ख़ास वो नहीं है। आप अगर कहें कि मैं वही जाऊंगा, कोई अच्छी जगह होगी, तो रास्ता नहीं है ना, मसला ये रास्ते का है। अब मुझे ये भी नहीं पता कि रास्ता इसका जो वापसी किधर से है, ये भी एक बहुत बड़ा मसला है ना। मुझे ये भी नहीं पता कि जिस तरफ से पानी आ रहा है उस साइड पे जाना चाहिए या जिस साइड पे जा रहा है उस साइड पे जाना चाहिए। इस साइड पे तो जा रहा है, अब पता नहीं जो लोग इस रास्ते पे आते हैं वो उस रास्ते को यूज़ करते हैं या इस रास्ते को। मैं तो क्योंकि इस साइड से मेरी मोटरसाइकिल इस रास्ते पे पड़ी है जिधर से पानी आ रहा है, तो मैं उस तरफ से जा रहा हूँ वापसी। हो सकता है ये वाला रास्ता भी हो। अगर आप में से कोई बंदा पहले आया है इस जगह पे तो मुझे बताइएगा कमेंट में कि रास्ता किस साइड पे है अच्छे वाला, क्योंकि मैं तो भाई जलील होके आया हूँ। मैं बता चुका हूँ, मैं पहाड़ चढ़ के आया हूँ, जो कि रास्ता तो बिल्कुल नहीं था। खैर अब मुश्किल, वो जो मैंने पहाड़ बताई थी ना वो उस साइड पे है, जो बड़ा पत्थर वाला है, तो ये वो जगह है। पहाड़ अभी नज़र नहीं आ रहा है यहाँ से। गाड़ियों वाले यहाँ तक गाड़ी लेके आते हैं, हो सकता है इससे आगे भी लेके जाएं। यहाँ तक के देख रहे हैं गाड़ियों के ये पैरे हैं, लेकिन ये किसी भी किस्म से सिंगल गाड़ी का रास्ता नहीं है, सिंगल टायरों वाला 4x4 का रास्ता है, ये आप ध्यान में रखें। खैर मुकम्मल तौर पे रास्ता यही है और आसान भी है। मेरा ख्याल है कि रोड से जब आप उतरेंगे मदरसे के पास से तो आधा घंटा आपका लग सकता है, मेरा ख्याल है। हो सकता है ज़्यादा भी लग जाए, घंटा भी लग जाए। माशाल्लाह रास्ता भी काफ़ी खूबसूरत है, पैदल ट्रैवल करते हुए ना, तो मज़ा आ रहा है सच में ट्रैक करके ना। बस ये है टाइम नहीं है, थोड़ा भागना पड़ रहा है, या पीछे जो है ना वो ड्यूटी का डर है, कहीं कोई काम ना निकल आए, तो क्योंकि यहाँ सिग्नल भी नहीं है ना, तो ये मसले हैं। अगर आप प्रॉपर छुट्टी वाले दिन आते हैं तो दूसरी बात, यहाँ कोई खूबसूरत पहाड़ नहीं है कुछ, यानी पता नहीं आप खूबसूरती को किस तरह से डिफ़ाइन करते हैं। ये देख रहे हैं यहाँ तक तो बिल्कुल कल और आज की गाड़ी का रास्ता है, देख रहे हैं। तो ये 4x4 है, सिंगल गाड़ी नहीं है। मैं ये कह रहा कि आप खूबसूरती को किस तरह से डिफ़ाइन करते हैं। तो थोड़ा बाहर निकलते हैं, हाइकिंग का शौक़ है कहीं पे भी तो एक पॉइंट है, इसको खोजना, यहाँ तक पहुँचना और मज़े से बैठना। तो ये अब इस जगह पे देखें रिलैक्स जगह है, वो सामने खूबसूरत पहाड़ है, तो आप यहाँ आके खाना बना सकते हैं, बैठ सकते हैं। तो यही होता है आउटिंग जिसे कहते हैं ना, तो बेहतरीन लोकेशन है आउटिंग के लिए। तो मैं उस पहाड़, ये जंगल टाइप काफ़ी खूबसूरत है रास्ता। अगर आप रास्ते के लिए आते हैं तो बेस्ट है, अगर तो आप चाहते हैं कोई वाटरफॉल होगा, कोई खूबसूरत ग्रीनरी होगी, वो नहीं है यहाँ। लेकिन मेरे लिए, मेरे हिसाब से बेहतरीन जगह है, खूबसूरत भी है, बेहतरीन भी है। तो बाकी सब लोगों का खूबसूरती डिफ़ाइन करने का अपना एक तरीका होता है, जो कि मुझे ये जगह, ये दरख्त, ये जंगल, ये मुझे खूबसूरत लगे हैं। आपको क्या खूबसूरत लगता है वो आपकी मर्ज़ी है। तो
हाँ तो भाई साहब, पहले मैं जो है ना यहाँ से ये जो किस पड़ा हुआ है ना इसके पास से यूँ हो गया और यूँ मैंने शॉर्टकट लगाया, जो कि बहुत ख़तरनाक है और बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है। आप इसी रास्ते सीधा जाएं। ये जो सामने आपको पत्थर वाला पहाड़ नज़र आ रहा है, इसके साथ से यूँ होंगे तो ये जब यूँ मुड़ेंगे तो आगे आ जाएगा। तो मैं अपना स्कूटर उठाता हूँ, उम्मीद तो यही है कि पड़ा होगा, मैंने उस दरख्त के पास ही रखा था, तो इसको उठाता हूँ फिर भागते हैं यहाँ से। यहाँ पे खैर थोड़ा सा आपको इस जगह से भी दिखाता हूँ, फिर इस ब्लॉग को यहीं पे ख़त्म करता हूँ। ये जो सामने पहाड़ी नज़र आ रही है ना, ये वाली, इसके साथ इसी रास्ते से आपने जाना है। उसके साथ ही फिर ये जब नीचे उतरेंगे ना तो पानी वाला वो जो खाला होता है ना पानी का, बारिशी पानी का नाला, उसी के साथ साथ आप चले जाएं, रास्ता है। ये जो वाटरफॉल है वो सामने इस साइड पे है, तो आपने थोड़ा घूम के आना है। अगर आप यूँ जाएंगे मेरी तरह, जिससे मैं गया था इस रास्ते से, तो सिर्फ सिवाय ज़लालत के और कुछ भी नहीं है। तो जो कि मैं व्लॉग बना चुका हूँ, आपने देखा है। तो आधा घंटा तो आपका लगेगा पैदल, हो सकता है ज़्यादा, तो आप 45-40 मिनट लगा लें या 1 घंटा लगा लें, घंटा आने का घंटा जाने का। बाकी आप जो ना, ये सिर्फ इस रोड से पैदल बता रहा हूँ। हाँ, अगर आपके पास गाड़ी है तो गाड़ी वहीं पे खड़ी कर दें, यहाँ नीचे नजरे हैं, किसी भी जगह पे जहाँ तक आपकी गाड़ी आ सके आ जाएं, गाड़ी भी फिर आगे पैदल चले जाएं। अगर आपके पास कार है, कोई छोटी गाड़ी है तो, जो कि मैं भी यही कर चुका हूँ। देख रहे हैं मेरे पास छोटी गाड़ी है तो मैं भी पैदल गया, पैदल आ गया। हाँ, मैंने टाइम बता। तो खैर इस व्लॉग को यहीं पे ख़त्म करता हूँ। उम्मीद है ये आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो भाई चैनल को करें सब्सक्राइब। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। अच्छा, अगर आपको मैं यहाँ से दिखा सकूँ, वो वाला जो नज़र आ रहा है ना, ये वाला, तो इसके साथ है वो जो सामने आखिरी पहाड़ी नज़र आ रही है ना, उसके पास है ये। तो आपने इस पत्थर के पास से घूम के यूँ जाना है। तो ये मदरसा, ये रोड है, इस मदरसे के पास से आपने मुड़ना है। तो